हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज डॉक्टर वैभव नाडकर्णी। आज हम एक और प्रश्न का यहाँ उत्तर देने जा रहे हैं। काफी प्रेग्नेंट लेडीज हमें पूछती हैं कि क्या कफ करने से या बहुत खांसी होने से बच्चे पे असर पड़ सकता है। इसका जवाब बहुत ही क्लियर है कि बहुत खांसी होने के स्टेज तक आपकी खांसी पहुंचनी नहीं चाहिए। उसके पहले आपको हॉस्पिटल चले जाना चाहिए। बट हाँ, अगर आप कॉफ कर रहे हो तो अगर आपके प्रेगनेंसी के अर्ली स्टेजेस है, फर्स्ट 3 मंथ्स तक, तो यूजुअली खांसी अफेक्ट नहीं करती है प्रेगनेंसी को। लेकिन खांसी के बहुत कारण होते हैं और खांसी के डॉक्टर को, फिजिशियन को दिखाना जरूरी होता है उस चीज के अंदर। अगर आपकी प्रेगनेंसी 5 महीने से अधिक है, 5 महीने से ज्यादा है, तो 5 महीने से ज्यादा में अगर आप कफ करते हो तो अंदर आपके एब्डोमेन के अंदर का प्रेशर जो होता है वो बढ़ जाता है और उसके कारण यूट्रस पे थोड़ा सा हल्का सा प्रेशर पड़ता है। तो यदि ऐसे प्रेगनेंसीज हैं जो हाई रिस्क हैं, जैसे कि अगर बीपी ज्यादा है, डायबिटीज है, या ट्विन प्रेगनेंसीज है, या ट्रिपलेट प्रेगनेंसीज है, एक से ज्यादा प्रेगनेंसीज हो, तो हाँ, उन प्रेगनेंसीज में कफिंग के वजह से प्रेगनेंसी को प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लीडिंग या जल्दी डिलीवरी होने के फॉर्म में। अगर किसी लेडी की मैली नीचे हो, मैली यानी कि जो आवल होती है जो बच्चे को अपने कॉर्ड से अटैच करती है, वो अगर आवल नीचे हो तो उसमें से भी ब्लीडिंग हो सकती है ज्यादा कफ करने से। बट यूजुअली कफ बहुत कॉमन और कंट्रोलेबल चीज है जो हम थोड़ी सी दवाइयों के साथ उसका इलाज कर सकते हैं। तो उसी की वजह से हम कफ का बस इतना ही रोल है, ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। कफ करने से प्रेगनेंसी पर ज्यादा असर होता नहीं है।